वेरी गुड आफ्टरनून टू वन एंड ऑल। आई सी ए संकित भंडारी, वाइस चेयरमैन ऑफ आईसीआई इंदौर ब्रांच, वेलकम्स यू फॉर द सेकेंड डे ऑफ अवर नेशनल कॉन्फ्रेंस। टुडे वी हैव द चीफ गेस्ट स्पीकर विद अस, श्री गिरीश अग्रवाल जी, डायरेक्टर दैनिक भास्कर, द स्पीकर ऑफ द सेशन सक्सेशन प्लानिंग थ्रू विल, सी ए अनूप अग्रवाल जी फ्रॉम डेली, ओवरव्यू ऑफ एफ सी आर ए एंड टैक्सेशन ऑफ ट्रस्ट, सी ए संजय अग्रवाल जी फ्रॉम डेली। नाउ आई इन्वाइट आर चेयरमैन सी ए कीर्ति जोशी जी फॉर हिज ओपनिंग रिमार्क्स। ओवर टू यू कीर्ति जी। थैंक यू संकित भाई, वाइस चेयरमैन ऑफ इंदौर ब्रांच, रिस्पेक्टेड श्री गिरीश अग्रवाल जी, डायरेक्टर दैनिक भास्कर ग्रुप, इन एब्सेंसिया रिस्पेक्टेड सी ए किमिशा सोनी जी, सेंट्रल काउंसिल मेंबर एंड चेयरमैन ऑफ सिटी एंड वुमन एम्पावरमेंट कमिटी, मैनेजिंग कमिटी मेंबर्स ऑफ इंदौर ब्रांच, सीनियर्स इन द प्रोफेशन एंड डियर प्रोफेशनल कलीग्स, गुड इवनिंग। इट इज माई ग्रेट प्लेजर एंड ऑनर टू वेलकम यू ऑल ऑन बिहाफ ऑफ इंदौर ब्रांच ऑफ सी आई आर सी ऑफ आई सी आई इन दिस 3 days नेशनल कॉन्फ्रेंस। आई वेलकम ऑल द एमिनेंट स्पीकर्स। This is the first national conference in the history of Indore branch, which is completely conducted on virtual mode. The theme of these 3 days national conference is based on allied laws, because knowledge of allied laws like HUF, trust, succession planning or FCRA helps a chartered accountant to have a good hold on taxation law also. In a society, print media also plays an important role to increase awareness in all people about human affairs. The media is supposed to exist to maintain the bridge between the government and the people. The press is also called the fourth pillar of democracy. Our second session is about succession planning, and succession planning is not only a means to safeguard from a potential inheritance tax, but also a method to ensure that legacies remain alive and keep up with changing time, with minimum conflict or impact on business. With these words, I welcome you all in this 3 days national conference, and over to you, Sankit ji. Thank you, Kirti bhai. Now I would like to give the brief introduction of our chief guest for this particular day, Shri Girish Agarwal ji. Though he don't need any kind of introduction, he himself is an introduction about the media in our India. But it's been awarded to me to introduce such a great personality to you. Shri Girish Agarwal ji is a promoter director of Dainik Bhaskar Group and has been on board since October 1990. He has approximately 29 years of experience in publishing business and has been with the organization for the same number of years. He heads the marketing and related operations. He is also an active member of Indian Newspaper Society. He holds the distinction of being youngest chairman of INS for Madhya Pradesh region. He has also been awarded the Entrepreneur of the Group in the year 2006 in Media and Entertainment category by EY. Further, he is also awarded recipient of Outsourcing Entrepreneur in APEA, that is Asia Pacific Entrepreneur Awards. Such a great personality with us. Dainik Bhaskar today is the third largest circulated newspaper in the world, and first and second ranks are with the Japanese newspaper, and Dainik Bhaskar Group is also India's largest circulated newspaper group in India. The launch story of Dainik Divya Marathi, Marathi language newspaper of the group, has been presented as case study of IIM Bangalore and was featured in the Harvard Business Review. Similarly, launch story of Gujarat in Divya Gujarat, that is in 2003, became a subject of case study at IIM Ahmedabad. Mr. Agarwal is managing director of DB Power Limited and has been spearheading its 1200 megawatt thermal power plant at Chhattisgarh, which won the recognition from Government of India. Every word from such an eminent personality is million dollar. So, for the flow of dollars and dollars, I would like to invite Sri Girish Agarwal ji. Welcome, sir. Namaskar. Thank you, Kirti ji and Sankit ji, and the entire committee for giving this opportunity to me to present my views to this August gathering. Thank you very much for giving those kind words about the media. But before I move on to media, I would like to first of all thank all the chartered accountants, those who have joined this seminar, this conference via Zoom. Very important thing is that I first
firmly believe you play a very vital role, you know, in shaping the values of organization. देखिए क्या होता है, जब व्यापारी काम करता है तो उसको तो सिर्फ काम करना आता है, यू नो, ही ओनली वॉन्ट्स टू वर्क एंड अर्न मोर, एक्सपैंड मोर, मेक बिजनेस बिगर. बट आई थिंक हियर द चार्टर अकाउंटेंट प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल टू एक्सप्लेन हिम द वैल्यूज, टू एक्सप्लेन हिम द कॉर्पोरेट गवर्नेंस, टू हैंड होल्ड हिम, टू गाइड हिम, एंड एट टाइम्स ऑल्सो टू से नो टू हिम फॉर सर्टन थिंग विच शुड नॉट बी डन एज पर द लॉ. सो आई थिंक यू प्लेज all the chartered accountant plays a very, very, very significant role in building any organization. And I would like to urge all of you once again that you need not to undermine your role. Kai baar kya hota na, aap log sochte hain ki theek hai yaar, hum to chartered accountant hain, humne to jo audit karna tha kar diya. But aisa nahi hai. Aap actually mein dekha jaye to us entrepreneur ki, us company ki, us partnership firm ki, jo bhi log dhanda kar rahe hain unki, aap madad kar rahe hain for the larger picture. लार्जर पिक्चर फॉर हिज बेनिफिट. आज अगर ऑर्गेनाइजेशन आगे बढ़ता है तो उसको बेनिफिट उस ऑर्गेनाइजेशन को मिलता है आपकी मदद से. तो मेरा एक रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि आप लोगों को अपने रोल को थोड़ा सा बहुत जैसे बोलते हैं ना, केयर टेकर, गाइड, पार्टनर, इन्फ्लुएंसर, उन सब का मान के चलना चाहिए. चूंकि आप उस एंटरप्रेन्योर को, उस बिजनेसमैन को गाइड करते हैं, उसको समझाते हैं. देखिए धंधा तो उसको आता है, वो समझता है धंधा क्या करना है और कैसे करना है और कितना आगे बढ़ना है. लेकिन उस धंधे में जब आप किसी भी दुनिया में, किसी भी देश में रह रहे हैं, तो जो लॉज हैं उनको फॉलो करना बहुत जरूरी है. ठीक, अगर उन लॉ को फॉलो नहीं करेंगे तो आपका धंधा बेमानी हो गया, फिर आप कहीं ना कहीं आगे फंस जाते हैं. तो इसलिए आपका हक बनता है, आपकी जिम्मेदारी बनती है कि आपको उन सारे ऑर्गेनाइजेशन को जो है वो हैंड होल्ड करके समझा के. दूसरा एक क्या होता है, एंटरप्रेन्योर या तो डरा हुआ होता है, यार ये बहुत सारे रूल हैं, इनकम टैक्स के रूल हैं, इसके रूल हैं, उसके रूल हैं, इसलिए अब देख लो जो रास्ता निकल आए. तो आपको उसको समझाना है कि भाई मैं डरने की क्या बात है, आप अपना धंधा कर रहे हो, अच्छे से कर रहे हो, आपकी नीयत साफ है, केवल लिखा पढ़ी ठीक से होनी है, अकाउंटिंग ठीक से होनी है. इसलिए नहीं कि हमको सरकार को दिखाना है, इसलिए कि आपकी बुक्स अगर अच्छी होंगी तो जो इंटरनल परेशानियां होती हैं आपको, जो इंटरनल चोरियां होती हैं, वो सारी रुक जाएंगी आपकी. तो आपको उसको जरा हैंड होल्डिंग करके, समझा के, प्यार से उसको नियम पूर्वक बता के आगे बढ़ाना है. और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं और कहना चाहूंगा सारे चार्टर्ड अकाउंटेंट से कि आपको ना करना भी आना चाहिए. यू शुड नो हाउ टू से नो, यू मस्ट से नो. अगर मैं आपसे कुछ बोल रहा हूँ कि नहीं नहीं आप तो कर दीजिए, ऐसा जो होगा देख लेंगे, यू मस्ट से कि सर ये पॉसिबल नहीं है, नो. मैं आपको जानता हूं, आप मेरे 20 साल से जुड़े हुए हैं, हमारी कंपनी आपसे 25 साल से जुड़ी है, 50 होते ना बहुत सारे केस ऐसे, लेकिन सब में आपको ध्यान रखना है कि भाई जो गलत है उसमें आपको उसको समझाना है कि देखिए भाई जल्दबाजी मत करिए, ये गलत है, हम आपको दूसरा तरीका बताते हैं किससे आप अपनी मेहनत को और अच्छा रूप दे पाएंगे नियम के हिसाब से. अब आता हूं मीडिया पे. मीडिया भी क्या करता है, अगर आप देखें तो मीडिया का रोल क्या है, मीडिया भी सोसाइटी को, समाज को, गवर्नमेंट को ये बताता रहता है कि भाई क्या सही है और क्या गलत है. ठीक, अगर मान लीजिए किसी अधिकारी ने, किसी गवर्नमेंट ने कुछ काम किया और गलत हो गया, कई लोग एक मंशा से गलत करते हैं, कुछ अनजाने में गलती हो जाती है, तो मीडिया का रोल है कि हम उन्हें बताएं कि क्या गलत है और क्या सही है, जिससे कि वो ऑर्गेनाइजेशन, वो व्यक्ति, वो नेता, वो अधिकारी इस चीज को समझ सके कि अगर कोई काम गलत हो रहा है तो हम उसको ठीक कैसे कर सकें. और मीडिया में ये रोल जिस तरह हमारा डेली होता है, हर स्तर पर होता है, और अकेला सिर्फ अच्छे बुरे की बात नहीं है, ये लॉ की बात नहीं है, इवन सामाजिक संस्था, सामाजिक स्तर पर भी कि मान लीजिए कुछ आपके समाज में हो रहा है जो प्रथा गलत है, ये मीडिया का रोल है, मीडिया की जिम्मेदारी है कि हम उस गलत सामाजिक प्रथा को समाज के सामने लाएं, उस पर चर्चा कराएं, उस पर बहस कराएं, उस पर डिस्कशन हो कि अगर कोई सामाजिक प्रथा जो आज से 50 साल पहले ठीक थी, क्योंकि अगर बनाई है किसी ने तो उस वक्त के हिसाब से शायद ठीक होगी, लेकिन आज 50 साल बाद वो प्रथा ठीक नहीं है, समय के साथ वो प्रथा बदलनी चाहिए. तो ये मीडिया का रोल है कि वो समाज में उस चीज को आगे लाए, उस पर चर्चा हो और समाज के लोग उस पर डिसीजन ले सकें, निर्णय ले सकें कि इस प्रथा को हम कैसे बदलेंगे जिससे आगे आने वाली पीढ़ी किसी परेशानी में ना फंसे. और मीडिया ये रोल हर लेवल पे अलग अलग तरह से करता है, खासकर आज के माहौल में, जहां पे आज से अगर आप गौर करें 20 साल पहले 30 साल पहले तो मीडिया का रोल, क्योंकि आपके पास इंफॉर्मेशन मिलने का एक ही तरीका था, मीडिया, या तो आप अखबार पढ़ लीजिए या आप टीवी देख लीजिए.
लेकिन आज की परिस्थिति में आपके पास इंफॉर्मेशन मिलने का तरीके तो बहुत सारे हो गए। सबसे पहले तो आपका जो दोस्त है या जो आपका पड़ोसी व्हाट्सएप है वही बता देता है आपको कि क्या हुआ मोहल्ले में। लेकिन ध्यान रखिए वो है सिर्फ इंफॉर्मेशन, उसने सिर्फ आपको बता दिया कि क्या हुआ। हो सकता है वो शायद आपको गलत इंफॉर्मेशन मिल गई हो या आपके समझने में फर्क आ गया हो, जिसको हम लोग फेक न्यूज बोलते हैं आज की तारीख में। तो मीडिया का अब एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल भी खड़ा हो गया है कि हम आपको ये बता सकें, हम ये एनालाइज कर सकें, हम ये जांच कर सकें कि फेक न्यूज क्या है। क्योंकि आज के इस सोशल मीडिया माहौल में क्या हो गया है कि कोई भी खबर होती है लोग फटाफट चार लाइनें टाइप करते हैं, बहुत टाइम होता है लोगों के पास, टाइप किया और तुरंत आगे भेज दिया और वो शुरू भी हो जाता है। और वो जो चाइनीज विस्पर होता है ना, यहाँ से गई, किसी ने एक लाइन ऐड कर दी, किसी ने एक लाइन ऐड कर दी, तो आप तक पहुंचते पहुंचते वो खबर का अर्थ का अनर्थ हो चुका होता है। तो ये मीडिया की बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी आज की तारीख में है कि हम उस फेक न्यूज को जांच सकें, पहचान सकें और फिर आपको इन्फॉर्म कर सकें कि वास्तव में सच क्या है। ठीक, चूंकि आपका ये हक है एज अ सिटीजन ऑफ इंडिया ऑफ कंट्री ऑन एनी कंट्री इंडिया और एनी कंट्री दैट यू मस्ट नो वॉट इज फेक न्यूज एंड वॉट इज अ रियल न्यूज। एंड आई थिंक दिस इज वॉट मीडिया इज ऑल्सो प्लेइंग अनदर इम्पॉर्टेंट रोल नाउ। क्योंकि एक तो होता है जो अखबार में हम सही खबर छापते हैं और एक होता है जो सोशल मीडिया की फेक न्यूज है उसको भी हम आपको बताएं कि क्या सही है और क्या गलत है। मीडिया अपना ये रोल दशकों से करता आ रहा है और हर स्तर पे, भला वो टीवी मीडिया हो, प्रिंट मीडिया हो, डिजिटल मीडिया हो, ये रोल बखूबी मीडिया के लोग कर रहे हैं। लेकिन कुछ कुछ प्रोसेस होती है मीडिया की जो कई बार मैं ये नहीं कह सकता कि उनसे गलती नहीं होती, उनसे भी गलती होती है, लेकिन मीडिया का ये धर्म है कि वो अपनी प्रोसेस को पूरी फॉलो करे। ये गलती होती कब है, ये मान लीजिए कोई घटना हुई और कोई टीवी चैनल वाला बंदा वहां पहुंचा और उसने खबर देखी और उसने तुरंत उसको लाइव किया कि मैं मौके से बोल रहा हूं, देखिए ये घटना घट गई है, ऐसा हो गया है, वैसा हो गया है, मैंने दो लोगों से पूछा। लेकिन ये उसका भी धर्म है और ये प्रिंट मीडिया का धर्म है कि हम उसको खबर को समझें, एनालाइज करें, बताएं कि वास्तव में जो घटना हुई उसका सही कारण क्या था। क्योंकि जो घटना होती है कई बार अप्रत्यक्ष रूप से वैसा होता नहीं है जो उसमें वास्तव में हुआ होता है, तो उसके बारे में भी मीडिया का धर्म है। मीडिया को इम्पोर्टेंस है मीडिया की ये कि वो पूरा का पूरा उसको एनालाइज करे और आप तक पहुंचाए। चूंकि आप लोग सारे प्लेटफॉर्म पे मौजूद हैं तो मुझे एक सिमिलरिटी चार्टर अकाउंटेंसी में और मीडिया ऑर्गेनाइजेशन में लगती है कि जिस तरह आप क्या होता है ना कि आप कोई भी एंट्री आती है, कोई भी ट्रांजेक्शन आता है, उसको आप एनालाइज करते हैं, उसके वाउचर देखते हैं, उसका सोर्स देखते हैं, डेबिट देखते हैं, क्रेडिट देखते हैं, वास्तव में मीडिया भी यही करता है कि कोई खबर आती है तो उसका सोर्स पूछा जाता है कि भाई ये कहाँ से आई, फिर उस सोर्स को वेरीफाई किया जाता है कि ये वास्तव में आई कि नहीं आई या उसने सिर्फ बोल दिया और आपने मान लिया, उसको वेरीफाई करना पड़ता है, फिर उसको क्रॉस चेक करना पड़ता है। मैं देखता हूँ आपके यहाँ चार्टर अकाउंटेंट सिस्टम होता है कि थर्ड पार्टी वेरिफिकेशन भी चाहिए होता है कि जिससे आपने बैंक रिकंसिलेशन या जिस पार्टी का डेबिट क्रेडिट है उससे भी रिकंसिलेशन मंगाई है। तो हम लोग भी मीडिया में सालों से करते आए हैं कि जिस पार्टी पे आरोप लगा है उससे भी एक बार क्रॉस चेक करें कि भाई आपके खिलाफ इन्होंने आरोप लगाया है, आपका क्या कहना है इसमें। तो जिस तरह आप अपनी ऑडिटिंग प्रोसेस फॉलो करते हैं, हम इसे मीडिया में हम भी इसको बोलते हैं कि हमारी ये न्यूज ऑडिटिंग प्रोसेस है कि हमको इंश्योर करना है कि जो भी हम बोल रहे हैं, जैसा भी हम बोल रहे हैं, जो जानकारी हम आप तक पहुंचा रहे हैं वो बहुत जिम्मेदारी से, डिटेल से आप तक पहुंचा सके। मीडिया में कुछ समय और लूंगा आपका मैं। अभी कोरोना काल में आपने देखा होगा सब लोग, हम लोग वर्क फ्रॉम होम कर रहे थे, घर से बैठे हुए थे, बातचीत कर रहे थे, काम कर रहे थे सब लोग अपना अपना। दो तीन फ्रंट लाइन के लोग जैसे फॉर एग्जांपल डॉक्टर्स, वो बेचारे अपनी जान की परवाह किए बगैर हॉस्पिटल्स में आप और हमारा इलाज कर रहे थे। पुलिसकर्मी वो अपनी जान की परवाह किए सड़कों पे थे हमको बताने के लिए कि भाई गलत है, आप अपने घर में रहिए। इसी तरह मीडिया कर्मी भी जो है वो पूरे टाइम बाजार में थे, सड़कों पे थे, आपको ये बताने के लिए कि क्या सही है और क्या गलत है। मैं आपको उदाहरण दूंगा, हमारी कुछ टीम है जिन्होंने पिछले बार ये निकाला कि सरकार के कुछ अधिकारी शायद गलत इंफॉर्मेशन दे रहे थे कि क्या इम्पैक्ट है कोरोना का, कितने लोग प्रभावित हुए, कितने लोगों की मृत्यु हुई। तो उसमें हमारी टीम ने जाके शमशान गृह में लोगों से एंट्री कराई कि भाई कितने लोग वहां पे वास्तव में आए जिनका आपने दहन किया,
हमारी टीम गंगा पे गई, हमें खबर आई हमारी टीम को कि गंगा किनारे जो गरीब लोग हैं बेचारे, जो जो दह संस्कार का खर्चा नहीं उठा पा रहे और जो कोरोना से डरे हुए हैं, वो लोग उनके यहाँ मान लीजिए किसी की मृत्यु हो गई तो वो गंगा किनारे दबा गए, दफना गए या गंगा जी में बहा दिया उन्होंने इस तरह का। तो ये बड़ी खबर थी। तो आप सोचिए जब हम सब लोग वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं, जब जब लोग हिम्मत नहीं कर रहे कि अपने जान पहचान वालों के अंतिम संस्कार में किसी शमशान गृह में जाएं, वहां पे वो मीडिया कर्मी उस शमशान गृह में जाके आपके लिए, आपको ये बताने के लिए कि वास्तव में सच क्या है, अपनी जान पे खेल रहा था सर, वो मीडिया कर्मी। सॉरी टू इंटरप्ट यू सर। जी सर, दैनिक भास्कर ने इस कार्य मतलब इस दौरान बहुत अच्छी खबरों को कवरेज किया और मेरे ख्याल से हिंदुस्तान में सबसे ज्यादा कोविड को लेकर जो सही खबरें आई उसमें शायद दैनिक भास्कर नंबर वन पर रहा। और इसी चीज को एक्नॉलेज करते हुए इंदौर से भी दो मीडिया कर्मी जो हैं दैनिक भास्कर के पत्रकार, जिन्होंने बहुत अच्छा काम किया, एक संजय गुप्ता जी और एक नीतू सिसोदिया जी, तो इन दोनों का हमने जो है सर आज सम्मान भी रखा है इसीलिए क्योंकि इन दोनों मीडिया कर्मी ने वास्तव में जिस समय देश को बहुत जरूरत थी सही खबरों की तो गए और किया। और संजय जी हमारे बीच में उपस्थित भी हैं सर यहाँ पर, तो मैं संजय जी से सिर्फ निवेदन करूंगा कि एक बार सुनाओ। नमस्कार। नमस्कार संजय जी, बहुत बधाई आपको कि आपने अपनी जान पे जोखिम में डाल के इस तरह का काम किया, और इस संस्था को भी बधाई देना चाहूंगा कि आपने ऐसे लोगों को रिकॉग्नाइज किया जिन्होंने जिस तरह एक डॉक्टर ने अपनी जान पे की परवाह किए बगैर मरीजों का इलाज किया, उसी तरह संजय जी जैसे जर्नलिस्टों ने अपनी जान की परवाह किए बगैर आप लोगों तक सच को पहुंचाया, जो बहुत जरूरी है जिससे कि समाज को, अधिकारियों को, सरकारों को मालूम पड़े कि कोई गलती हुई है तो उसको वो ठीक कर सके। देखिए कई बार सोचते हैं लोग कि मीडिया सरकार को निपटा रहा है या मीडिया इसको बोलते ना अपन आम भाषा में, तो ध्यान रखिए मीडिया का कोई एजेंडा नहीं है, मीडिया तो आप तक जानकारी पहुंचाना चाहता है, ठीक। और मीडिया का पर्पस क्या है कि कम से कम जो गलतियां हो रही हैं वो ठीक हो जाएं, वो पूरी हो जाएं। आप और हम दोनों ये चाहते हैं कि एक बहुत अच्छा समाज हो जहां पे कहीं कोई इस तरह की परेशानी नहीं हो, सब चीज ठीक चल रही हो। आई थिंक इसके लिए मीडिया को अपना रोल बहुत मुस्तैदी से करना है, और मैं बहुत गौरवान्वित हूँ ये देख के कि आपने संजय जी जैसे लोगों को पुरस्कृत किया है। मैं आप सबको, सारे जर्नलिस्टों की तरफ से आपको बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ। तो वापस आता हूँ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स पे कि मेरे हिसाब से अगले 10 साल हिंदुस्तान के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, चूंकि जितनी भी हम बात कर रहे हैं दुनिया भर में ये माना जा रहा है कि हिंदुस्तान में बहुत बड़ी ग्रोथ मिलने वाली है, बहुत बहुत अपॉर्चुनिटी हिंदुस्तान के पास आ रही। उस अपॉर्चुनिटी में चार्टर अकाउंटेंट्स का बहुत बड़ा रोल है। क्यों? चूंकि देखिए जो व्यापारी है, जो बिजनेसमैन है, एंटरप्रेन्योर है, ही इज गोइंग टू गो ऑल आउट, ही इज गोइंग टू वर्क 24/7 टू एंश्योर दैट ही गेट्स द ग्रोथ, ही इज गोइंग टू पुट एवरी एफर्ट बिहाइंड द ग्रोथ मॉडल। एट दैट टाइम ही मे कमिट सम मिस्टेक, यू नो, ही मे डू सम मिस्टेक्स ऑफ नॉट फॉलोइंग द लॉ ऑफ द लैंड, यू नो, नॉट फॉलोइंग द प्रोसेस, नॉट फॉलोइंग द गवर्नेंस, यू नो, बट नॉट इंटेंशनली, ऑल बाय मिस्टेक। बिकॉज जब वो 24 घंटे ग्रोथ के बारे में सोचेगा तो ये गलतियां उससे होंगी। ऐसे में आई थिंक द चार्टर अकाउंटेंट्स हैव अ वेरी इंपॉर्टेंट एंड वाइटल रोल टू प्ले, दैट यू हैंड होल्ड हिम, यू गाइड हिम, यू नो, यू सजेस्ट हिम दैट दिस इज व्हाट द प्रोसेस नीड टू बी फॉलोज, सो दैट इंडिया क्रिएट्स ह्यूज वैल्यू ऑर्गेनाइजेशंस। वी डोंट ओनली क्रिएट वैल्यू बट वी क्रिएट द वैल्यू ऑर्गेनाइजेशंस, यू नो, द सिस्टम्स। तो आई थिंक उसके लिए आई वुड लाइक टू स्पेशली अर्ज ऑल द चार्टर अकाउंटेंट्स, you have a very very vital role to play going forward. You've been playing a great role, but next 10 years hindustan ke liye swarnim 10 saal honge. You know, hamare aadarniya pradhanmantri bhi bol rahe hain ki jitni opportunity hindustan ko milegi main samajhta hu duniya ke kisi aur desh ko utni nahi milegi, to hamara vyapari, hamare businessmen, they all are gearing up to take the advantage, and I think now the charter accountants need to ensure that they are also geared up, you know, with all their understanding, so that they are able to guide that entrepreneur, guide that businessman to create a huge value organizations and the ethos of the corporate governance in India. So, iske saath main apni baat ko viram deta hoon aur aap sab logon ko punah badhai deta hoon ki aap log bahut badhiya kaam kar rahe hain. I think it's a fantastic job your organization and every chartered accountant in this country is doing. So, please continue doing this great job.
And media, as always, will ensure that we play our role 200%. Thank you very much. Namaskar. Thank you, sir. Thank you very much, sir. It's indeed a pleasure that ICAI has invited you. और आपने जो हमें केयर टेकर गाइड और इन अपॉर्चुनिटीज में जो नेशनल बिल्डिंग में पार्ट बनाया है और आपने जो बताई बात वो जरूर हम ध्यान में रखेंगे. रोल ऑफ सीएस एज हैंड होल्डिंग एज वेल एज द मीडिया द सेम वे डूइंग द वर्क एज चार्टर्ड अकाउंटेंट, ये पहली बार हमें मालूम पड़ा कि हम मीडिया की तरह भी काम कर रहे हैं. सर फॉर ऑल दोस थैंक यू वेरी मच. आपके बहुत बिजी शेड्यूल में से आपने समय निकाला हमारे लिए, बहुत बहुत धन्यवाद. ICAI इंदौर हमेशा याद रखेगा आपको, और साथ में हम आपसे एक निवेदन भी करेंगे कि आप हमारे बड़े भाई हैं, हम आपको बार बार बुलाते रहें और आप इसी तरह से हमारा इनविटेशन स्वीकारते रहें. बहुत बहुत धन्यवाद सर आपके आने के लिए.